हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो खांसी को लेकर है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, खांसी की प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है। ये किसी को भी हो सकती है, बच्चे हों या फिर बड़े। बदलते मौसम के साथ साथ खांसी का होना एक आम बात है। खांसी की दिन का चैन ख़त्म हो जाता है, बल्कि रातों की नींद भी ख़राब हो जाती है। हालांकि हम लोग ठीक होने के लिए खांसी की दवाई लेते हैं, जिससे वक्ती तौर के लिए खांसी ठीक हो जाती है और हम दवाई को लेना छोड़ देते हैं। लेकिन कुछ दिनों के बाद खांसी वापस आ जाती है और वही प्रॉब्लम होती है जो हम जिस कंडीशन में हम पहले होते हैं, वही कंडीशन हमारे साथ होती है। ऐसे में खांसी का घरेलू इलाज कारगर है, बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। आज इस वीडियो में हम खांसी के घरेलू इलाज बता रहे हैं, क्योंकि सदियों से चले आ रहे ये घरेलू नुस्खे बड़ी बड़ी बीमारियों को ठीक कर देते हैं। आप भी खांसी के लिए घरेलू तरीक़ों को अपनाएं। आप खांसी का घरेलू इलाज जानें, इससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि खांसी होने का कारण क्या है, खांसी किस वजह से होती है। कई लोगों को बार बार खांसी होने की परेशानी होती है, जिसका असर उनकी सेहत पर भी बहुत ज़्यादा पड़ता है, जैसे एलर्जी, धूल मट्टी, प्रदूषण, दमा, ठंड लगना या नमूनिया होना, मौसम का बदलना, बार बार खांसी होना, फेफड़ों का कैंसर, टॉन्सिल होना, धूम्रपान करना, काली खांसी, ठंडी चीज़ें जैसे आइसक्रीम या कोल्ड ड्रिंक का सेवन करना, इन सभी कारणों से खांसी होती है। साथ ही साथ हम लोग खांसी के लक्षण भी जान लेते हैं दोस्तों, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। गले में ख़राश होना, गले में दर्द होना, ठंड लगना, बुखार आना, सर में दर्द होना, थकान होना, सीने में दर्द होना, सांस लेने में परेशानी होना, नाक बंद होना, उल्टी आना, नींद ना आना, सीने में जलन होना, खाने की इच्छा ना करना। जब खांसी जल्द ठीक हो जाए तो उसे सामान्य माना जाता है, लेकिन अगर यही खांसी ज़्यादा दिनों तक रहे तो दोस्तों चिंता का कारण हो सकती है। खांसी भी कई टाइप की होती हैं। पुरानी खांसी, ये कई दिनों तक रहती है और कई बार 8 हफ्तों से ज़्यादा समय तक रहती है। बलगम वाली खांसी, इसमें खांसते समय बलगम निकलता है। इस तरह की खांसी में सीने में बलगम जमा हो जाता है, जिसकी वजह से मरीज़ को सांस लेने में भी परेशानी होती है। सूखी खांसी, ये खांसी गले में ख़राश के साथ होती है। बार बार आपको महसूस होगा कि गले में कुछ फंसा हुआ है, इसमें खांसने में बलगम नहीं निकल। ये खांसी बदलते मौसम या धूल मट्टी और पॉल्यूशन की वजह से होती है। रात में होने वाली खांसी, ये खांसी ज़्यादातर रात में होती है। ये कभी कभी इतनी ज़्यादा होती है कि मरीज़ को नींद भी नहीं आती। हाँ दोस्तों, ये हैं खांसी के कारण और सिम्टम जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए। अब हम चलते हैं आज के नुस्खे की तरफ। इस सभी तरह की खांसी में ये बहुत ही आजमाया हुआ और असरदार नुस्खा है, जैसा कि आपको शो हो रहा होगा। शहद, हनी। ध्यान रहे दोस्तों, अच्छी क्वालिटी का लेना है। शहद जो लेना है आपको अच्छी क्वालिटी का लेना है। प्योर शहद बहुत तेज़ी से असर करता है। सेकंड, अदरक। अदरक का जूस निकाल कर यूज़ करना है आपको। थर्ड है नमक, सफ़ेद नमक, जो हम लोग खाने में नॉर्मली यूज़ करते हैं। अब मैं आपको इन तीनों के फ़ायदे बता दूं। शहद, जी हाँ दोस्तों, शहद में एंटी माइक्रोबियल मौजूद होते हैं। इन बैक्टीरिया और वायरस को मारता है, जिससे ठंड और खांसी की समस्या होती है। अदरक, अदरक में बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटीबायोटिक गुण मौजूद होते हैं। अगर इसको शहद के साथ लिया जाए तो ये दर्द को दूर करने में मदद करता है। ये आपके गले की ख़राश को ठीक करता है। थर्ड, नमक। नमक एक एंटीसेप्टिक की तरह काम और बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करता है, जो गले में ख़राश की वजह होते हैं। ये थे फ़ायदे। अब इसको बनाते कैसे हैं, इसको आप समझ लीजिए। शहद, 1 चमचा टीस्पून शहद लेना है आपको। अदरक का रस, ½ टीस्पून अदरक का रस लेना है। थर्ड, नमक, 1 चुटकी नमक लेना है। इन तीनों चीज़ों को मिक्स करके एक मिश्रण बना लेना है और दिन में 3 टाइम, हाँ दोस्तों, दिन में 3 टाइम इसको यूज़ करना है। सुबह, दोपहर, शाम इसका सेवन करना है आपको। ये नुस्खा आप 3 दिन करें सिर्फ, इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको और आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं जब तक आपको पूरी तरह से रिलीफ नहीं मिलता। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों। बस दोस्तों, इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि इस मिश्रण के आधे घंटे के बाद आपको पानी का सेवन करना है। यही था आज का हमारा नुस्खा। आप भी इस्तेमाल करें
और आप दोस्तों को भी बताएं, जिससे कि वो भी इस नुस्खे का फ़ायदा उठा सकें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी लेटेस्ट वीडियो आपके पास टाइम टू टाइम आती रहे। मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो।